हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर सौरभ आपका अपने यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमने अपनी पिछली वीडियो में बताया था एनीमिया के बारे में और इस बार हम बताएंगे कोल्ड एंड कफ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें और दोस्तों साथ में बेल आइकन भी दबाएं जिससे कि मेरी आने वाली पहली वीडियो आप तक पहुँच सके। चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, कोल्ड एंड कफ के बारे में बताएंगे इस बार। कोल्ड एंड कफ क्या है, किस कारण से होता है और कौन सी दवाई दी जाए जिससे कि कोल्ड एंड कफ से छुटकारा मिल सके। दोस्तों, सर्दी जुकाम निम्न तरह से हो सकता है और किसी मौसम में हो सकता है। जुकाम 200 प्रकार के वायरस से फैलता है। यह जरूरी नहीं कि 200 ही प्रकार के वायरस से फैले। इन वायरसों में से अधिकतर वायरस नज़ले के कारण बनते हैं जिससे कि नज़ला होता है। कुछ अधिकतर वायरस नाक और गले पर इफेक्ट करते हैं जिससे कि गला दुखने लगता है और नाक बहने लगती है। दोनों नाक बंद हो जाती हैं। कभी कभी एक नाक बंद हो जाती है, एक तरफ की नाक खुल जाती है और साथ में छींकें आने लगती हैं। ये किसी भी उम्र में किसी को भी हो सकते हैं। नज़ला यह ज़रूरी नहीं कि बच्चों को ही हो और यह भी ज़रूरी नहीं कि ये सर्दी के मौसम में हो। ये गर्मी के मौसम में भी हो सकता है और बड़ों से लेकर छोटों तक हो सकता है। नज़ला ये कभी कभी सिर में दर्द भी पैदा कर देता है। जब पुराना नज़ला हो जाता है तो सिर दर्द का कारण बन जाता है। नज़ला होने से नाक से बदबू तक आने लगती है और नज़ले के कारण व्यक्ति अपने आप को बहुत ज़्यादा परेशान महसूस करता है जिससे कि व्यक्ति चिड़चिड़ा हो जाता है, गुस्सा आने लगता है। यह ज़रूरी नहीं कि ये 30 वर्ष से ऊपर को बच्चों को भी हो सकता है। दोस्तों, जब किसी को छींक आती है तो 20,000 कण निकलते हैं जिससे कि एक स्वस्थ व्यक्ति को नज़ला होने के लिए काफ़ी है। अगर किसी को नज़ला है, एक स्वस्थ व्यक्ति अगर उसके संपर्क में आ जाए तो उसके वायरस के कारण दूसरे स्वस्थ व्यक्ति को भी नज़ला हो सकता है। अब बात करते हैं खांसी किसी भी उम्र में किसी को भी हो सकती है, बच्चों से लेकर बड़ों तक हो सकती है। खांसी होने से गला दुखने लगता है, फेफड़े तक दुखने लगते हैं जिस कारण खांसते खांसते आंखें भी लाल हो जाती हैं और कभी कभी खांसी का इतना बड़ा दौरा पड़ता है कि व्यक्ति खांसते खांसते पलटी तक कर देता है और उससे सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। दोस्तों, खांसी और नज़ला इन दोनों के लिए होम्योपैथिक औषधि दी जाए तो इन दोनों तरह की बीमारी से बहुत जल्द और एक्यूट रिलीफ मिल जाता है। दोस्तों, बायो कॉम्बिनेशन 6 नंबर आता है होम्योपैथिक में, जिसे शॉर्ट में बोलते हैं BC6 नंबर। अगर इसका लगातार प्रयोग करते रहें तो इससे इम्यूनिटी बढ़ जाती है और व्यक्ति जल्दी ठीक हो जाता है। इसकी 5 गोली सुबह, दोपहर, शाम, दिन में 3 बार चूसनी है। गोली चूसने के बाद गर्म पानी पीना है और सुबह, दोपहर, शाम लेते रहने से सर्दी, नज़ला, जुकाम से छुटकारा मिल जाता है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।